Assalamu alaikum students. How are you all? I hope you all fine. Today I am explaining the poem The Solitary Rapper, which is written by the poet William Wordsworth. In this poem, the poet said, "Behold her, single in the field, yon solitary highland lass." गौर से देखो उस लड़की को. Behold का मतलब होता है गौर से देखना. Behold her, सिंगल इन द फील्ड मतलब वो अकेली खेतों में है. हाईलैंड मतलब कि एक स्कॉटलैंड का शहर है हाईलैंड. देखो वो लड़की अकेली वहाँ पर है. रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हर सेल्फ, देखो वो काट रही है और अपने आप खुद ही गा रही है. स्टॉप हियर और जेंटली पास, पोइट अपने आप को कहते हैं कि या तो यहाँ रुक जाओ दिल में कि या फिर यहाँ से जेंटली पास मतलब यहाँ से चुपचाप चले जाओ. अलॉन शी कट एंड बाइट्स द ग्रेन, इसके अंदर वो लड़की जो है वो काट भी रही है और साथ साथ उस खेती को बांध भी रही है. एंड सिंग अ मेनोचले स्ट्रेन मतलब एक सैड सॉन्ग गा रही है. ओ लिसन फॉर द वेल प्रोफाउंड इज़ ओवरफ्लोइंग विद द साउंड. अब पोइट जो है वो खुद से कह रहे हैं कि मैं इस लड़की को जाके बोलता हूँ कि यार प्लीज़ आप रुक जाओ, क्योंकि आपकी जो आवाज़ मीठी आवाज़ है, सुरीली आवाज़ है, उससे जो फील्ड है वो ओवरफ्लो होता जा रहा है. अब वो सेकेंड पैरा में कह रहे हैं, नो नाइटिंगेल डिड एवर चैंट. नाइटिंगेल एक बर्ड है, बुलबुल जिसे कहते हैं, जिसकी सुरीली आवाज़ है, कि आज तक मैंने उसकी इतनी मीठी आवाज़ नहीं सुनी जो वो वेलकम करती है थके हुए मुसाफिरों को. ऑफ ट्रैवल इन सम शेडी हॉर्न्स अमंग अरेबियन सेंट. अरेबियन सेंट के अंदर, अरेबियन सेंट का तो सबको पता है वहाँ कितनी गर्मी होती है, तो वहाँ पे इस तरह वेलकम नहीं करी कि एक घने दरख्त के नीचे एक ट्रैवलर को साया मिल जाए. अ वॉइस इज़ सो थ्रिलिंग नेवर वॉज हर्ड, उसकी आवाज़ इतनी स्वीट और इतनी सुरीली है कि ऐसी उन्होंने कभी नहीं सुनी. इन स्प्रिंग टाइम फ्रॉम द कुकू बर्ड ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सी. अब स्प्रिंग टाइम के अंदर जो होता है, कुकू बर्ड एक होता है, उस वो जो साइलेंस तोड़ा होता है ना समंदर का, उसके अंदर भी इतना मतलब सुरीलापन नहीं है कि वो इस साइलेंट को तोड़ सके. जितनी सुरीली आवाज़ इस लड़की की है जो अकेले खेतों में गा रही है. विल नो वन टेल मी वॉट शी सिंग्स, perhaps the plaintive numbers flow for old unhappy far off thing in battle long ago, or is it some more humble lay familiar matter of today, some natural sorrow loss or pain that has been and maybe again. कोई मुझे नहीं बताओ कि वो लड़की क्या गा रही है, क्योंकि उनको वो समझ नहीं आता वो क्या गा रही है, लेकिन उनको इतना वो फ़्लो में गा रही थी कि उनको इतना सुरीला लग रहा था कि वो रुक के उसे सुनने लग गए. वो अपने सारे पुराने गमों को, सब चीज़ों को, जो जंगें हुई उसके अंदर लोग गए, लोग मारे गए, उनकी फैमिलीज से गए, वो लॉस और सॉरो उसकी आवाज़ के अंदर जो है महसूस हो रहा था पोइट को. वॉट एवर द थीम द मेडियन सैंग इफ हर सॉन्ग कुड have no ending. I saw her singing at her work and or the sickle bending. I listened motionless and still, and I mounted up the hill. The music in my heart I bore long after it was heard no more. कह रहे हैं उसका कोई भी थीम था ये गाना गाने का जो वो लड़की गा रही थी, जो कि ख़त्म नहीं हो रहा था. मैं उसे देख रहा था कि वो अकेली काम करे जा रही है और वो गाना गाए जा रही है, साथ में वो अपना बाइंडिंग की जा रही है. मोशनलेसली वो सिर्फ उसे सुन रहे जा रहे थे और वो अपनी हिल को चढ़ते जा रहे थे. कह रहे हैं वो सॉन्ग मैंने आज तक नहीं सुना और आज तक वो मेरे दिल में महफूज है कि वो लड़की क्या गाना गा रही थी.